Hello everyone, here I am again with my next video for the class 9th, and this time my video is related to a chapter named Bond of Love. This is the chapter number 9 of the book Beehive. In this very video I am going to share with you the answers of all the questions given at the end of the chapter of your book. And if you are new to the channel, then do subscribe the channel and don't forget to hit the bell icon so that you can get the notification as soon as my videos are uploaded on my channel. So without wasting more time, let's get started. On your screen you have the question number 1, and the question number 1 says, I got him for her by accident. See, this is a line from the chapter, and on this line there are 3 questions being asked. The first question is, who says these words? ये जो line है, I got him for her by accident, ये किसने कही है? This line is being said by the narrator. So the narrator says this. Okay, this is the answer number 1. Second question is, who do him and her refer to? ये जो लाइन है I got him for her by accident, इस पे him और her किसको कहा गया है? Him refers to the bear, तो him है हमारा bear, and her refers to the narrator's wife, और her narrator की wife को कहा गया. Okay. Now the third question, what is the incident referred to here? यहाँ पे किस घटना का जिक्र किया गया है? See, the incident referred is when, जब नरेटर्स कंपेनियन, जब नरेटर के साथी जो हैं शॉट अ बियर, जब वो शिकार पे गए थे और वहाँ पर वो एक बियर का शिकार करते हैं, उसे मार गिराते हैं, तो उसको मारने के बाद दे फाउंड दैट द बेबी बियर वॉज अलाइव. उस बियर का एक बच्चा भी था, बेबी बियर, जो कि जिंदा था. दे कॉट द बेबी बियर एंड ब्रॉट इट अलॉन्ग विद देम, और उसको अपने साथ वापस ले आते हैं. तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर 1. चलो अब देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 2. और क्वेश्चन नंबर 2 क्या कहता है? He stood on his head in delight. Who does he refer to? इसमें he किसके लिए यूज़ किया गया है? He refers to बाबा. बाबा कौन है? ब्रूनो. ब्रूनो means the baby bear. अब why was he delighted? वो खुश क्यों था? Delighted means happy. अब ब्रूनो जो बाबा जो है, जो बियर है, वो खुश क्यों था? बाबा वॉज डिलाइटेड टू सी द नरेटर्स वाइफ. नरेटर की वाइफ को देख के जो है बाबा खुश हो जाता है. ठीक है, चैप्टर आपने सुना, स्टोरी सुनी होगी, टीचर ने आपको पढ़ाया होगा, तो आपको पता हो कि बाबा कौन है. चलिए क्वेश्चन नंबर 3 है आपका. वी ऑल मिस्ड हिम ग्रेटली बट इन अ सेंस वी वर रिलीव्ड. ये जो लाइन है इसमें हु डज वी ऑल स्टैंड फॉर? सी, इसका आंसर है वी ऑल स्टैंड्स फॉर द नरेटर, हिज वाइफ एंड हिज सन, और उसके अलावा कौन कौन है? एल्सेशियन डॉग एंड द टेनेंट्स चिल्ड्रन. ठीक है, अब हमारा जो था क्वेश्चन, इसका सेकंड क्वेश्चन क्या था कि हु दे मिस, वो किसको मिस कर रहे हैं? तो वो किसको मिस करते हैं? दे मिस्ड बाबा, मीन्स ब्रूनो, जो बेबी बियर था. ओके, चलिए अब क्वेश्चन नंबर 3 फिर से देखते हैं. क्वेश्चन नंबर 3 क्या? व्हाई डिड दे नेवरदलेस फील रिलीव्ड? फिर वो रिलीव्ड, राहत क्यों महसूस करते हैं, रिलैक्स्ड? सी, दे नेवरदलेस फील रिलीव्ड बिकॉज बाबा वॉज अ बिग बियर नाउ. बाबा जो है अब साइज में बड़ा हो गया था, बड़ा बिग बियर बन गया था. वो पहले छोटा बच्चा था, अब कुछ महीने वो काफ़ी बड़ा हो गया था साइज़ में. एंड कीपिंग हिम एट होम, और उसको घर पे रखना जो है, इट वॉज नॉट सेफ, इट वॉज नॉट कन्वीनियंट. ठीक है, तो कीपिंग हिम एट होम वॉज इनकन्वीनियंट फॉर देम, दैट इज़ वाई दे सेज दिस. तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 3 के आंसर्स. अब देखते हैं हम लोग उसके बाद हमारा नेक्स्ट पार्ट जो आता है पार्ट 3. उसमें आपको कुछ क्वेश्चंस दे रखे जिनके आंसर आपको देने हैं 30 to 40 वर्ड्स में. ओके, तो चलो क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं. क्वेश्चन नंबर 1 है, ऑन 2 occasions ब्रूनो ate or drank something that should not be eaten or drunk. What happened to him on these occasions? 2 बार ऐसी कुछ घटना होती है जिसमें कि ब्रूनो कुछ खा लेता है या कुछ पी लेता है,
और जो कि उसको नहीं खाना चाहिए था या पीना नहीं चाहिए था, तो क्या होता उसके साथ उस समय जब वो कुछ खा लेता है या पी लेता है जो उसको नहीं लेना चाहिए था। सी, वंस ही एट सम पॉइजन, और वो पॉइजन कौन सा था, उसका नाम क्या था, बेरियम कार्बोनेट। बेरियम कार्बोनेट नाम का एक केमिकल जो रखा हुआ था लाइब्रेरी में चूहों को मारने के लिए, ठीक है। तो जब ब्रूनो उसको खा लेता है, उसको कंज्यूम कर लेता है, तो उसको खाने के बाद वो पैरालाइज्ड हो जाता है एंड उस केमिकल के कारण वो वीक भी हो जाता है, ठीक है। सो व्हेन ही एट पॉइजन बेरियम कार्बोनेट, इट पैरालाइज्ड एंड वीकेंड हिम। ही ऑल्सो वॉमिटेड एंड ब्रेथ हेविली, उल्टियाँ भी करते खाने के बाद और बहुत भारी भारी सांसें बड़ी मुश्किल से लेता है। ही वॉज देन रश टू द वेट रेजिडेंस, फिर उसको वेटनरी डॉक्टर के घर ले जाया जाता है एंड वेयर ही वॉज फाइनली क्योर्ड, जहाँ पे कि फाइनली वो ठीक हो जाता है ब्रूनो, ठीक है। इन अनदर इंसिडेंट ही ड्रैंक नियरली अ गैलन ऑफ इंजन ऑयल, एक और ऐसी घटना होती है जिसमें कि वो करीब 1 गैलन जो इंजन ऑयल पी लेता है एंड फॉर्चुनेटली ही रिमेन्ड अनअफेक्टेड, उस पर उस इंजन ऑयल का उसकी सेहत पर कोई असर नहीं होता है, ठीक है। तो ये था हमारा पार्ट 3 का क्वेश्चन नंबर 1। चलो अब क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 हमारा है, वॉज ब्रूनो अ लविंग एंड प्लेफुल पेट, वाई देन डिड ही हैव टू सेंट अवे। क्या ब्रूनो जो था बहुत ही प्यारा और सबके साथ घुलने मिलने वाला पेट था, फिर उसको भेजा क्यों गया जू में। सी, यस, ब्रूनो वॉज अ लविंग एंड प्लेफुल पेट, लेकिन एवरीबडी इन द फैमिली वॉज अटैच टू हिम। हर कोई उसके प्रेम भरे स्वभाव के कारण, इतने मिलनसार घुलनसार व्यवहार के कारण हर कोई से बहुत अटैच था। लेकिन स्पेशली द अटैच कौन था उसका, स्पेशली ऑथर्स वाइफ। इट हैड टू बी सेंट अवे टू द जू, उसको जू भेजना पड़ा, क्यों, बिकॉज इट वॉज गेटिंग टू बिग टू बी केप्ट एट होम। साइज में इतना बड़ा हो गया था ब्रूनो कि उसको घर पे रहना अब रिस्की हो गया था, इसलिए उसको जू में भेजना पड़ा, ठीक है। चलो ये हो गया क्वेश्चन नंबर 2। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 3 इज, हाउ वॉज द प्रॉब्लम ऑफ वॉट टू डू विद द ब्रूनो फाइनली सॉल्व। फाइनली ब्रूनो के साथ क्या करना है, वो प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होती है। सी, व्हेन ब्रूनो वॉज ग्रोन अप, जब ब्रूनो साइज से बड़ा हो गया, इट वॉज गेटिंग डिफ़िकल्ट टू कीप हिम एट होम, उसको घर पे रखना बहुत कठिनाई भरा काम हो गया था, मुश्किल हो गया था। देयरफॉर ही वॉज सेंट टू अ जू, इसलिए उसे एक जू में भेजा गया। बट ही वॉज नॉट हैप्पी टू बी देयर, लेकिन वहाँ पर ब्रूनो खुश नहीं था। सीइंग दिस हिज कंडीशन, उसकी हालात को देखते हुए, उसी कंडीशन को देखते हुए ऑथर की वाइफ ने क्या किया, ब्रूनो को वापस लाने का डिसीजन ले लिया एंड ब्रूनो वॉज अलाउड टू गो बैक टू बैंगलोर, और ब्रूनो को जो है अलाउ किया गया बैंगलोर से वापस लाने के लिए। लेकिन प्रॉब्लम अल्टीमेटली सॉल्व कैसे होती है, बाय मेकिंग एन आइलैंड। अब घर पे तो ले आए, लेकिन रखे कहाँ पे, उसके लिए एक आइलैंड बनाया जाता है और उसमें उसकी सारी चीज़ें जो ज़रूरत की थी वो सारी उसकी दिमाग में रखते हो, सारी चीज़ों को उसके आइलैंड में रख के उसको प्रॉब्लम को फाइनली सॉल्व किया जाता है। ओके, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर 3। इसके साथ ही मेरी आज की वीडियो यहीं ख़त्म होती है। आई होप अब अपने आप कॉपीज़ एक्सरसाइज कंप्लीट कर लोगे, और अगर क्वेश्चन इस चैप्टर में से कोई आता है तो आप उसको इजीली अटेम्प्ट कर पाओगे और अच्छा स्कोर कर पाओगे। ओके, so this was all from me for this very chapter and this very video. I will be back again with my next video very soon. Till then, keep learning and stay safe.